माइंडसेट स्क्रिप्ट। जितना बड़ा सपना होगा उतनी साइलेंट गेम। अगर आप इस 5 रूल्स को फॉलो करोगे तो आपको प्रॉपरली सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। अपना मुंह बंद रखो। अपना सपना हर इंसान को बताना ज़रूरी नहीं। समय सबसे इम्पॉर्टेंट है। अपने हर एक समय का मिनट मिनट का हिसाब रखो। सही समय आने पे एक्शन लो। अपना फ्रेंड सर्कल अच्छा रखो और हर एक दिन 1% खुद को बेटर बनाओ। नेवर गिव अप एटीट्यूड। जब तक आप कोई काम में भी सक्सेस नहीं होते हो, जब तक आपको हार नहीं मानो। मिलते हैं कल न्यू स्क्रिप्ट पे।